ପିଲାମାନେ ଆମେ ଆଜି ପଢ଼ିବା ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଜର ଫଙ୍କସନ୍। ହ୍ୱାଟ ଇଜ୍ ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଜର ଫଙ୍କସନ୍? ଟାଇପ୍ସ ଅଫ ଫଙ୍କସନ୍ ରେ ଯାଉଛି ଏଇଟା ଆଲଜେବ୍ରିକ୍ ଫଙ୍କସନ୍ ରେ। ବ୍ରାକେଟେଡ୍ ଏକ୍ସ, ସ୍କୋୟାର ବ୍ରାକେଟେଡ୍ ଏକ୍ସ, ବର୍ଗ ବନ୍ଧନ ଭିତରେ ଏକ୍ସ ରହିବ। ଡାଟ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ଏନ୍, ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଜର ଭାଲ୍ୟୁ ଅଫ୍ ଏକ୍ସ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ଏନ୍ ଇଫ୍ ଏକ୍ସ ଇଜ୍ ଇନ୍ ବିଟୁଇନ୍ ଏନ୍ ଆଣ୍ଡ ଏନ୍ ପ୍ଲସ୍ ୱାନ୍। ଏନ୍ ରୁ ଏନ୍ ପ୍ଲସ୍ ୱାନ୍ ଭିତରେ ଯଦି ଏକ୍ସ ରହୁଥିବ ତାହେଲେ ତା'ର ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରାଲ ଭାଲ୍ୟୁ ଏନ୍ ହେବ। 2.3 ର ଇଣ୍ଟିଗ୍ରାଲ ଭାଲ୍ୟୁ କେତେ? 2। କାହିଁକି ନା 2 ରୁ 3 ଭିତରେ ଇଏ ରହୁଛି। 2.59 କାହା ଭିତରେ ରହୁଛି? 2 ରୁ 3 ଭିତରେ। ତେଣୁ ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରାଲ ଭାଲ୍ୟୁ 2 ଆସିବ। 3.7491 ତା'ର ଇଣ୍ଟିଗ୍ରାଲ ଭାଲ୍ୟୁ ଆସିବ 3, କାହିଁକି ନା 3 ରୁ 4 ଭିତରେ ରହୁଛି। ଆଚ୍ଛା -2.4ଟା କାହା ଭିତରେ ରହୁଛି? -2.4ଟା -3 ରୁ -2 ଭିତରେ ରହୁଛି। କିଏ ସ୍ମଲେଷ୍ଟ? -3। ତେଣୁ ଆର ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରାଲ ଭାଲ୍ୟୁ କେତେ ଆସିଲା? -3। ସେମିତି -6.91ର ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରାଲ ଭାଲ୍ୟୁ କେତେ ହେବ? -7। ବୁଝିଗଲା ପିଲାମାନେ? ଏବେ ଦେଖିବା, ମୋତେ କୁହ ଏକ୍ସର ଭାଲ୍ୟୁ ଯଦି 0 ରୁ 1 ଭିତରେ ଥିବ ତାହେଲେ ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରାଲ ଭାଲ୍ୟୁ ତା'ର କେତେ ହେବ? ସେଇ 0 ଆସିବ, କାହିଁକିନା 0 ରୁ 1 ଭିତରେ। 1 ରୁ 2 ଭିତରେ ଥିବା ସବୁ ନମ୍ବର ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରାଲ ଭାଲ୍ୟୁ କେତେ ଆସିବ? 1 ଆସିବ। 2 ରୁ 3 ଭିତରେ 2 ଆସିବ। 3 ରୁ 4 ଭିତରେ 4 ଆସିବ। -2 ରୁ -1 ଭିତରେ ଥିଲେ -2 ଆସିବ, ଯିଏ ସ୍ମଲେଷ୍ଟ ନାହିଁ। ଆଚ୍ଛା ଠିକ୍ ଅଛି, ଏବେ ଯିବା ପ୍ଲଟ୍ ଦ ଗ୍ରାଫ୍ ଅଫ୍ ୱାଇ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଜର ଅଫ୍ ଏକ୍ସ। ଏକ୍ସ ୱାଇର ଟେବୁଲ ଯଦି କରିବା, ଏକ୍ସ ଭାଲ୍ୟୁ 0 ନିଅ 0, 0.1 ନିଅ 0, ଡଟ୍ 0.99 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ନେବ 0। 1 ର ନେବ 1, 1.1 ର ନେବ 1, 1.99 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆସିବ 1। ଠିକ୍ ଅଛି, ତାହେଲେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଗ୍ରାଫକୁ ଆସିବା। ଏଇଟି 1, ଏଇଟି 2 ଦେଲି, ଏଇଟି 3। ପିଲାମାନେ 0 ରୁ 1 ଭିତରେ ଥିବା ଯେକୌଣସି ନମ୍ବର 0.1ରେ 0, 0ରେ 0, 0.99 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏଇଠି ଆସିବ ଗ୍ରାଫ। 0.99 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଗ୍ରାଫ ସେଇଠି ଆସିବ, ତେଣୁ 0.1। ଆଚ୍ଛା ଏଇଠି 1 ଅଛି ପିଲାମାନେ, 1ରେ କେତେ 1, 1.99ରେ 1, ଏଇଠି ଆସିବ ଗୋଟେ 1.99। 2ରେ ଆସିବ 2, 2.2ରେ 2, 2.99 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆସିବ 2। ସେମିତି -1 ରୁ 0 ଭିତରେ ଥିଲେ -1 ଆସିବ, -1। -2 ରୁ -1 ଭିତରେ ଆସିଲେ କ'ଣ ଆସିବ? ଏତିକି। ସୋ ଗ୍ରାଫ୍ ୱିଲ୍ ବି ଜଷ୍ଟ ଲାଇକ୍ ଷ୍ଟେୟାର କେସ୍, ସିଡ଼ି ଭଳିଆ ପାଞ୍ଚ ପାଞ୍ଚ ହୋଇକି ଯିବ। ସବୁ ଇଣ୍ଟିଜର ପଏଣ୍ଟରେ ଇଏ ଭାଙ୍ଗି ଭାଙ୍ଗି ଆସିବ। 0 ରୁ 1 ଭିତରେ 0, ଏଠି 1 ରୁ 2 ଭିତରେ ଥିଲେ 1, 1 ରୁ 2 ଭିତରେ ଅଛି ଟେବୁଲରେ 1। ସେମିତି 2 ରୁ 2, 3 ଭିତରେ 2.1, 2.2, 2.3, 2.99 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ 2। -1 ରୁ 0 ଭିତରେ -1, -2 ରୁ -1 ଭିତରେ -2, ଏମିତି ଆସିଲା। ସୋ ଏଇଟା ଗୋଟେ ସିଡ଼ି ଭଳିଆ। ଆଉ ଇଏ ପିଲାମାନେ ଡିସକଣ୍ଟିନ୍ୟୁଅସ୍ ଆଟ୍ ଏଭ୍ରି ଇଣ୍ଟିଜର ପଏଣ୍ଟ। ମନେ ରଖ, ମୁଁ ଆକୁ ପୁଣି ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନ୍ ଚାପ୍ଟର ପଢ଼ିଲା ବେଳେ ଆକୁ ନିଶ୍ଚିତ ବୁଝେଇ କହିବି, ତୁମେ ତାକୁ ମନେ ରଖିଥିବ, ମୋତେ କହିବ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ। ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଜର ଫଙ୍କସନ୍। ପିଲାମାନେ କିଛିଟା ପ୍ରପର୍ଟିଜ୍ ଆର ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। ପ୍ରପର୍ଟିଜ୍ ଦେଖ। ଆଚ୍ଛା ପିଲାମାନେ, ଗୋଟେ ଯଦି ଇଣ୍ଟିଜର ହେଇଥିବ, 2ର ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଜର କେତେ? ସେଇ 2 ନିଜେ। 3ର ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଜର ସେଇ 3। -2ର ସେଇ -2। ତେଣୁ ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଜର ଅଫ୍ ଏକ୍ସ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏକ୍ସ ଇଫ୍ ଏକ୍ସ ଇଜ୍ ଆନ୍ ଇଣ୍ଟିଜର, ଫାର୍ଷ୍ଟ ବିଟ୍। ସେକେଣ୍ଡ ବିଟ୍, ଆଚ୍ଛା ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଜର ଅଫ୍ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ଏନ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଜର ଅଫ୍ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ଏନ୍, ଯଦି ଏନ୍ଟା ଗୋଟେ ଇଣ୍ଟିଜର ହେଇଥିବ। କେମିତି? ଧର 16.2ର ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଜର ମୁଁ 16ରୁ ବାହାର କରିଦେଉଛି 10। 10 ପ୍ଲସ୍ 6.2ର ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଜର, 16.2ର ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଜର କେତେ? 16। ଆଚ୍ଛା 10 ବାହାରକୁ ଆଣିଛି ଇଣ୍ଟିଜରଟା, ଆଉ 6.2ର ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଜର କେତେ? 6। ତେଣୁ 10 ପ୍ଲସ୍ 6 କେତେ ଆସିବ? 16। ତାପରେ ଥାର୍ଡ ବିଟ୍, ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଜର ଅଫ୍ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ୱାଇ। ମନେ ରଖ ପିଲାମାନେ, ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଜର ଅଫ୍ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ୱାଇ ଲେସ୍ ଦ୍ୟାନ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ, ସରି, ଗ୍ରେଟର ଦ୍ୟାନ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଜର ଅଫ୍ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଜର ଅଫ୍ ୱାଇ। ଫୋର୍ଥ ବିଟ୍, ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଜର ଅଫ୍ ମାଇନସ୍ ଏକ୍ସ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ମାଇନସ୍ ଏକ୍ସ ଇଫ୍ ଏକ୍ସ ଆର୍ ଇଣ୍ଟିଜର, ଆଉ ଯଦି ଇଣ୍ଟିଜର ନ ହୋଇକି ଫ୍ରାକ୍ସନ୍ ହେଇଥିବ, ଏକ୍ସ ବିଲଙ୍ଗ୍ସ ଟୁ ନଟ୍ ବିଲଙ୍ଗ୍ସ ଟୁ ଜେଡ଼୍, ଫ୍ରାକ୍ସନ୍ ହେଇଥିବ, ତାହେଲେ -1 ମାଇନସ୍ ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଜର ଅଫ୍ ଏକ୍ସ। ଦେଖ -6.2ର ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଜର କେତେ? -7। ମୁଁ ତାକୁ ଏମିତି ଲେଖିପାରିବି, -1 -6 -1 -6.2ର ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଟିଜର, ତ
तेणु माइनस एक्स ग्रेट एंजर के माइनस वन माइनस ग्रेट एंजर अफ एक्स पे बुझे कि ना दिस इज द ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन एंड इट्स ग्राफ। नेक्स्ट पे आम जा लॉगरिदमिक फंक्शन। लॉगरिदमिक फंक्शन और एंटी एक्सपोनेंशियल फंक्शन। एंटी एक्सपोनेंशियल फंक्शन एंटी एक्सपोनेंशियल फंक्शन किमती आसो पे देख ए टू दि पावर एक्स इज इक्वल टू वाई यहाँ कह एक्सपोनेंशियल फंक्शन कौन कह एक्सपोनेंशियल फंक्शन समर कोर्स मुझे भाई क्वेश्चन मन पड़ोब एक्सपोनेंशियल फंक्शन ये एटा ग्रेटर दैन जीरो ए नॉट इक्वल टू वन ताले ए टू दि पावर एक्स जदि वाई ताले लॉग वाई टू दि बेस ए इज इक्वल टू कैसे हम एक्स लॉग वाई टू दि बेस ए इज इक्वल टू कैसे हम एक्स ताले ये गोटे क्वेश्चन आस टू टू दि पावर थ्री के एट यहाँ है एक्सपोनेंशियल यहाँ कौन टा एक्सपोनेंशियल अच्छा लगातम आसे कौन हम लॉग एट टू दि बेस टू इज इक्वल टू के थ्री यहाँ कौन ताले लॉगरिथमिक लॉगरिथमिक ठीक है। अच्छा वर्तमान कहल टू टू दि पावर थ्री इज इक्वल टू है एट ताले आम लिखले लॉग एट टू दि बेस टू इज इक्वल टू थ्री ए टू दि पावर एक्स इज इक्वल टू वाई लॉग वाई टू दि बेस ए इज इक्वल टू एक्स ताले सेमती कह टू टू दि पावर वन इज इक्वल टू के टू ताले लिखी लॉग टू टू दि बेस टू इज इक्वल टू के वन ताले फास्ट प्रॉपर्टी आसवा प्रॉपर्टी रो फास्ट बिट आसिले कौन ना लॉग ए टू दि बेस ए इज इक्वल टू वन ए ग्रेटर दैन जीरो ए नॉट इक्वल टू वन सेकेंड बिट लॉग एक्स वाई टू दि बेस ए इज इक्वल टू लॉग एक्स टू दि बेस ए प्लस लॉग वाई टू दि बेस ए थर्ड बिट लॉग एक्स बाय वाई टू दि बेस ए इज इक्वल टू लॉग एक्स टू दि बेस ए माइनस लॉग वाई टू दि बेस ए फोर्थ बिट लॉग वन टू दि बेस ए इक्वल टू जीरो फिफ्थ बिट लॉग एक्स टू दि पावर एन टू दि बेस ए इज इक्वल टू एन इंटू लॉग एक्स टू दि बेस ए सिक्स बिट लॉग एक्स टू दि बेस ए इज इक्वल टू वन बाय लॉग ए टू दि बेस एक्स थर्ड नेक्स्ट बिट लॉग एक्स टू दि बेस ए इज इक्वल टू लॉग एक्स टू दि बेस बी बाय लॉग ए टू दि बेस बी एटि बीटा ग्रेटर दैन जीरो बीटा वन हेब ना एट बिट्रे आसला एट बिट्रे कौन अच्छा लॉग एक्स टू दि बेस ए टू दि पावर एन ए टू दि पावर के लिखुच ए टू दि पावर के इज इक्वल टू वन बाय के इंटू लॉग एक्स टू दि बेस ए ठीक अच्छे पे एबे आर गोटे ग्राफ को आम जीबा आर गोटे ग्राफ पार्ट को जीबा पे ग्राफ पार्ट रे कहिबा देख वाई इज इक्वल टू लॉग एक्स टू दि बेस टू रो गोटे ग्राफ करिबा एक्स वाई रो एक्स जदि वन नेली लॉग वन टू दि बेस टू लॉग वन टा तो सब जीरो लॉग टू टू दि बेस टू वन तेणु लॉग एक्स बोल टू ने वन आसो वन बाय टू ने माइनस वन आसो फोर ने टू आसो नहीं तापर एट ने थ्री आसो आसो कि ना कहीं लॉग एट हेले टू टू दि पावर थ्री थ्री इंटू लॉग टू टू दि बेस टू लॉग एट टू दि बेस एटा वन तेणु एमती आसो तेणु ग्राफ्टा के आसो वन जीरो रे गोटे पॉइंट एटी वन एटी टू टू रे वन गोटे पॉइंट वन बाय टू रे वन बाय टू रे माइनस वन गोटे पॉइंट एटा माइनस वन एटी वन आसो अच्छा टू एट थ्री एटी फोर रे फोर रे एटी के आसो टू तो ग्राफ केमती आसो हैला लॉग एक्स टू दि बेस टू एटा जदि पे बेसटा फ्रैक्शन थी तेल तो साइन चेंज होमती हम लॉग एक्स टू दि बेस वन बाय टू जदि थी तेल तो ग्राफ्टा आसो एमती एमती कहीं आसो देख पाने यहाँ हूँ लॉग एक्स टू दि बेस टू टू दि पावर माइनस वन
तो माइनस वन लग एक्स टू दि बेस टू तेणु माइनस लग एक्स टू दि बेस टू आस माइनस लग एक्स टू दि बेस टू आसे एमती क्वेश्चन आसीज एटा तलु आसूला एटा उपर आसीज है कि एक्स वैल्यू जी नौ नेगेट वैल्यू आसला बेलू माइनस मल्टीप्लाय करदे पजिट आसी जाऊ पजिट वैल्यू में माइनस मल्टीप्लाय कर नेगेट तेणु तौक आसो तुम टेबुल करके निजे देखिपर अच्छा पाने केतटा एक्सट्रा प्रपर्ट देख लग एक्स टू दि बेस ए ग्रेटर दैन वाई ताल एक्स रैल्यू के हम एक्स ग्रेटर दैन ए टू दि पावर वाई जदि एटा ग्रेटर दैन वन थी एक्स लेस दैन ए टू दि पावर वाई इफ जीरो लेस दैन ए लेस दैन वन आउ गोटे प्रपर्टी लग एक्स टू दि बेस ए ग्रेटर दैन लग वाई टू दि बेस ए ताले एटी एक्स ग्रेटर दैन वाई इफ ए ग्रेटर दैन वन एक्स लेस दैन वाई इफ जीरो लेस दैन ए लेस दैन वन पाने दिस इज ऑल अबाउट द लॉगरिथमिक फंक्शन पुणी आसुची एक्सपोनेंशियल फंक्शन एक्सपोनेंशियल फंक्शन एक्सपोनेंशियल फंक्शन केमती एफ आर टू आर प्लस डिफाइंड आज एफ ऑफ एक्स इज इक्वल टू ए टू दि पावर एक्स ए ग्रेटर दैन जीरो नॉट इक्वल टू वन इज कॉल्ड एक्सपोनेंशियल फंक्शन इज कॉल्ड एक्सपोनेंशियल फंक्शन ठीक अच्छे अच्छा वर्तमान पाने लगारिदम केस टे भूलिगली लग डोमेन आउ रेज कथा टे मन रख लग डोमेन आसो जीरो टू इनफिनिटी माने पॉजिटिव रियल नंबर आउ रेज आसो माइनस इनफिनिटी टू इनफिनिटी है लग ऑफ आर प्लस टू आर मन रख अच्छा यहाँ जस्ट ओल्टाटा एक्सपोनेंशियल आर इनवर्स हो लगारिदम तेणु ये आर रु आर प्लस लगारिदम है आर प्लस टू आर आस अच्छा वर्तमान ये प्रॉपर्टी तो तुम्हें स्कूल शिखी थो तथा कौच प्रॉपर्टी किसी प्रॉपर्टी फास्ट बीट ए टू दि पावर एक्स इंटु ए टू दि पावर वाई इज इक्वल टू ए टू दि पावर एक्स प्लस वाई सेकेंड बीट ए टू दि पावर एक्स बाय ए टू दि पावर वाई इज इक्वल टू ए टू दि पावर एक्स माइनस वाई थर्ड बीट ए टू दि पावर एक्स टू दि पावर वाई इज इक्वल टू ए टू दि पावर एक्स वाई प्रॉपर्टीज वर्तमान तार गोटे ग्राफ करदे वाई इज इक्वल टू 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 दि पावर एक्स रोटे ग्राफ करवा एक्स वाई रेबुल नवा एक्स वैल्यू जीरो ने टू टू दि पावर जीरो वन